और मैं हूं लालचंद सोनी। आज सुबह टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। सुहाना सफ़र में आप सभी देशवासियों को स्वागत। देश में अब घमाघम झमाझम बारिश कहीं कहीं पर हो रहा है। वैसे आसमान विभाग का कहना है कि कहीं कहीं बारिश होने की अनुमान, बादल भी आ गया है। मानसून परिवर्तित होने पर मौसम कहीं कहीं छाया रहा है और बारिश भी हो रहा है, जिसमें कि अनुमान है कि अब झमाझम बारिश हर जगह होगी। बारिश में इस गर्मी से राहत मिलेगी और मानसून अधिक आएंगे तो सभी को राहत मिलेगी। खेती बाड़ी और किसानों की धान की रोपाई भी अब लगभग होने जा रहा है, जिसमें कि मौसम भी जून जुलाई का चलने वाला है। जुलाई से ही आसमान में हो रही या मौसम बदलाव के साथ साथ अब जो है गर्मी से राहत मिलेगी। फिलहाल आज उत्तरी भारत में उत्तर प्रदेश में कहीं कहीं रात में छिटपुट बारिश हुई है और हवा भी चली है, जिसमें कि बारिश का मौसम चलने वाली है और आसमान में बादल छाए रहेंगे। तेज़ गर्मी तेज़ धूप से राहत जैसा मिलेगा। सभी को राहत मिलने से प्राकृतिक का माया जब आता है तो कहीं बारिश, कहीं तूफान, कहीं बाढ़ जैसा बन जाता है। खैर, इस वक्त बारिश की अति आवश्यकता है, जिसमें कि गर्मी से छुटकारा पाया जा सकता है। सभी लोग मानसून आने की बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और सभी लोग इस पर आसमान में गड़गड़ाहट देखना और सुनना चाहते हैं। बारिश का मानसून लगभग आ रहा है, लेकिन इस गर्मी में अभी भी बेहाल गर्मी और तेज़ धूप बनी हुई है। बहुत कम मात्रा में मानसून बारिश जब तक तेज़ ना हो जाए तब तक गर्मी का मौसम बना रहेगा। इस महीना जून जुलाई आने वाला यह मौसम, जिसमें कि सभी लोग अधिक मानसून और बारिश तेज हो तो दिल दिमाग सभी गर्म रहते हैं, जिससे कि राहत मिलने पर हवा। और हकीकत यह है कि लू हवा अधिक तापमान रहा है, जो कि इस बारी संपूर्ण भारतवर्ष में कहीं 50 डिग्री सेल्सियस तो कहीं 40, कहीं 44, कहीं 45, कहीं 46 से अधिक गर्मी देखने को मिल रहा है, जहां पर मानव जातियों को बहुत अधिक गर्मी, तेज़ धूप और तेज़ गर्मी और लू से लोगों को बहुत ज़्यादा सताया गया है। यह सब गर्मी, तेज़ धूप से लोगों को बहुत अधिक भयभीत भी कर दिया है। इसी वजह से आज हम सभी लोग गर्मी से बेहाल हैं और धूप, तेज़ और लू से लोगों को बचाव की ज़रूरत है, जिससे कि तरल पदार्थ हर व्यक्ति को यूज करना चाहिए। जैसे कि यह सब यूज करने से हमारे शरीर को सेहतमंद रखती है, जैसे कि जलजीरा और जो है दही और लस्सी और नींबू पानी आदि पीने से हम सब तरल पदार्थ के अनुसार या राहत जैसा जो है शरीर को सेहतमंद बनाती है। तो गर्मी में यह सब अधिक से अधिक यूज करना चाहिए, जिससे कि हम सभी लोग जो है गर्मी, लू और अधिक तेज़ धूप से बचाव किया जा सके। यदि आप घर से कहीं निकल रहे हैं तो सिर में सूती गमछा ज़रूर से ज़रूर बांध लें, तभी आप घर से निकलें। इस बारी अधिक से अधिक गर्मी, तेज़ धूप और लू अधिक देखी गई है, जिसमें कि सभी व्यक्ति को इससे प्रभावित कर रहा है और जिससे कि गर्मी, धूप, लू और सावधान सतर्कता बनाए रखना हम सभी का सबसे बड़ा उत्तरदायित्व बनता है। तो इस बारी अधिक से अधिक आसमान में गड़गड़ाहट देखने को नहीं मिला है और वही सभी किसान भाई और आम व्यक्ति इंतज़ार कर रहे हैं। मानसून लगभग मौसम विभाग के अनुसार बताया जाता है कि आ गया है, लेकिन कब बारिश होगा इसका इंतज़ार सभी किसान भाई कर रहे हैं, जिससे कि अब धान का समय भी आ गया है और धान के लिए सभी किसान भाई इंतज़ार कर रहे हैं। बारिश में हम सभी लोग मानसून आते ही खुशियां हम सभी के दिल और दिमाग में छा जाता है, जिससे कि यह गर्मी बेहाल हो रहे लोग, आज हम सभी लोगों को गर्मी बहुत अधिक सता रहा है। अधिक से तापमान
बन रहा है तो यह मानव जातियों को बहुत अधिक गर्मी, तेज़ धूप से राहत नहीं मिल पा रही है, जिससे कि रात में आज उत्तरी भारत यानी कि उत्तर प्रदेश में जो है रात में हवा और पानी जो है दोनों आया है। लेकिन जो है अब जैसे जैसे आसमान आगे बढ़ता रहा और दिन की तरफ रहा है, वही फिर हालात बन गए हैं और बिजली भी जवाब देता रहा है। बीच बीच में बिजली का भी हालात ज़्यादा अच्छी नहीं रही है। आपको बता दूं कि अब अधिक तेज़ धूप लू का जो है या सभी को सताना शुरू कर दिया है, जिससे कि अब मानसून प्राकृतिक का आने के बाद ही हम सभी को राहत रूह मिल सकती है। यह है अब जून जाने वाला है, आज जो है 23-24 है और कल आने वाले जुलाई में हम सभी को थोड़ा बहुत राहत मिलेगी, जिससे कि अधिक मानसून और बारिश तेज़ होगी, जिससे कि हम सभी को यह दिखाई देगा कि कहीं तेज़ बारिश हो रहा है, कहीं तेज़ तूफ़ान आया है, कहीं अधिक बाढ़ आया है, जिससे कि यह देखना अभी जो है चल रहा है, जिससे कि लोगों को यह प्राकृतिक का माया है। कहीं जो है बारिश तेज़ तो कहीं धूप, कहीं और तूफ़ान तो कहीं जो है बाढ़ जैसा जो है देश भर में बना रहता है। तो इस वक्त वही धूप, तेज़ धूप, अधिक लू का सताना और तापमान अधिक होना आज सभी को बहुत ज़्यादा जो है संकट भरा प्रभावित कर रहा है, जिससे कि हम सभी लोग इससे बचने के लिए विशेष कदम उठानी चाहिए और अधिक से अधिक लोगों को जो है तरल पदार्थ उपयोग करनी चाहिए। तो बस हम यहीं तक आप सभी लोग दुआएं करें और अधिक से अधिक जो है बारिश हो और जल्दी से जल्दी किसान भाइयों की धान सही फसल के साथ आगे बढ़े और धान की रोपाई सही से हो, जिससे कि मौसम सुहाना बना रहे। और सुहाना सफ़र के साथ साथ फिर हम आपसे मिलते हैं किसी मुद्दे के साथ। तब तक अपना ख्याल, परिवार जैसा ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत। नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।